क्या घुटने में अचानक पटक जैसी आवाज आई है? इसे हल्के में न लें। ये एंटीरियर क्रूशिएट लिगामेंट इंजरी हो सकती है, जो घुटने को स्थिर रखने वाली एक बहुत ही अहम लिगामेंट होती है। यह चोट ज्यादातर खेलते समय अचानक दिशा बदलने पर, फिसलने या गलत तरीके से पैर जमीन पर रखने से होती है। ACL इंजरी में अक्सर तेज दर्द, घुटने में सूजन, चलने या दौड़ने में परेशानी और घुटने का बार बार मुड़ जाना महसूस होता है। कई लोग दर्द कम होने पर इसे नजरअंदाज कर देते हैं, लेकिन ऐसा करना नुकसानदायक हो सकता है। सही समय पर MRI से जांच और उचित इलाज बेहद जरूरी है, क्योंकि समय पर उपचार से कई मामलों में सर्जरी से भी बचा जा सकता है। अगर आपको घुटने में दर्द तो देर न करें, आज ही उर्जित हॉस्पिटल एंड रिसर्च सेंटर में अनुभवी ऑर्थोपेडिक डॉक्टर से सलाह लें। अभी कॉल करें, सही इलाज पाएं और अपने घुटनों को फिर से मजबूत बनाएं।